दिख सकता था इस प्रकार से ही कि जकर कुछ सीन देखा था है पूरा मस्त। हमें काफ़ी दूर से आई गिली गए, उतना उन्हें लाई गिल हमें ये ऊपर ऊपर वाली इन्हें से, क्योंकि आई नहीं सकत हिल हमें बहुत संभल के चलना पड़े। देख सकता है जब यहाँ गिर गए तो कुछ पूरा उधर नीचे जाके फेंक दी, बहुत खतरनाक ही कोने। हेलो दोस्ती मने सब मन के जोहार। पार्ट 2 वीडियो है कि ये वीडियो कर फर्स्ट वीडियो में देखला हुई किस प्रकार कर कठिनाई से होते हुए हमें पहुँच रही। ये वीडियो बहुत मज़ा लगी, वीडियो पे पूरा बन रहा। वीडियो बढ़ाई के में देखबा, जब तक पूरा नहीं देखबा मज़ा नहीं आवे, पूरा देखबा तबे मज़ा आवी। तो देखा थी किस प्रकार से सीन ही ओके वीडियो में बन रहा। वीडियो कैसे लागे लोग कमेंट करके ज़रूर बताबा, ताकि मौके भी और अच्छा से अच्छा कंटेंट लाने कर कोशिश करबूँ। मन देख सका था हमें ये जगह फाइनली पहुँच चुकी जो मेन जगह के जगह को पहला और भी अच्छा रहा, जो कि हमें नीचे ला और अच्छा दिखेल। तो दिख सकता किस प्रकार से खतरनाक ही ये सोचे मन हूँ गलती से रिक्स निकले ना फिसे लिए लगता सीधे गड्ढा में गिर के क्या बताऊँ। इस प्रकार से खतरनाक ही देखे ले तो बहुत अच्छा है, बोले तो वो जिस प्रकार से झरना दिखना है को दिखे ले, लेकिन नीचे जाना पड़ी, लेकिन बहुत रिस्क थी कि हाँ बहुत खतरा है कि हाँ देख सकता था इस प्रकार सब दल पूरा इन्हें बीच गड्ढा है देख सकता था। उन्हें मैं जाइए नहीं सकता हूँ, उन्हें एकदम साइड में जाना है। दिखाते रहूँ वीडियो में बन रहा। उधर मत जाना बे, उधर मत जा रहा। दिख सकता था कान खतरनाक ही। जो मेन झरिया है कह दे है के दोस्ती मने, जो मेन जो कि झरना कहन नहीं ते है के यह देख सकता था। पहले और भी अच्छा रहा, पर आप फुट के लगता कर अच्छा नखे दिखत। उन्हें आगे नहीं जाना है ब्रो, उधर मत जाना बे। इस प्रकार से जगह बहुत खतरनाक ही देख सकता था हमें, और इन्हें आगे कर सीन इस प्रकार से देख सकता था। और इन्हें दियो दने एकदम ऊंचा पहाड़। चलो जाएंगे और वहाँ उतरेंगे इससे आराम से, ऐसे चलेंगे। चलो इधर को जाएंगे, उतरने नहीं पाओगे वे, आराम से धीरे धीरे जाना। जहाँ रिस्क लेने का रहेगा वहाँ पे मत लेना रिस्क। दोस्ती मैंने बहुत रिस्क से हमें वीडियो बना थी, तनी मनी थोड़ा सपोर्ट करवा यार, लाइक कमेंट कर देबा, सब्सक्राइब कर देबा और शेयर भी कर देबा हो सके। चलिए और आगे दिखाता हूँ। सकता कहानी रास्ता है ये पत्थर का साइड से हम जाती और इन्हें पूरा पहाड़ एक बहुत ऊंचा देख सकता था। अरे धीरे धीरे चलो बे, उतना आगे मत चल जाओ। दिख सकता था बहुत आगे एकदम चला थी के। जो मेन रहा कहे जगह देखा था खतरनाक ये दिशा थी कटी गड्ढा है, बहुत गड्ढा है दोस्ती मने। दियो दने पखल एक और क्या कह दो पूरा इसे पहले और अच्छा रहा। आप क्या कह दो बहुत साल कर ये पत्थर मैंने सब धसत जाती, वो कहाँ चल गए देखा था नहीं, कहाँ आगे जाती। किधर चला गया बे, दिख सका था दोस्ती मैंने इस प्रकार से रास्ता ही काफी सकती। आते टाइम कैसा आएगा बे, उधर कंचा है और उधर मत जाना है, देख रहा है ना वही लगता है ना। हाँ वही रास्ता है, वही 2 वाला उधर नहीं है, उधर आगे। और कैसे आएगा साला संभल के आना पड़ेगा।
जाने के लिए तो चल जा रहे हैं। इधर कंचा भी दोस्ती में देख सका था आए आगे कहीं नहीं तो हम आए लिए अब एजक वाला रास्ता में जाब किसे सोचा थी यहाँ चल और इन्हें देखा था कच्चा कच्चा ही फिसले कर बहुत डर है। तो देखिए लाभ आगे का अंदर है कुछ नज़ारा देखा दोस्ती मैंने यह नज़ारा करते इंतजार करते रहूँ सरप्राइज ये देख सका था इस प्रकार से कुछ सीन ही और ऊपर देखा था नहीं कहानी है महुआ रू एक दोस्ती मैंने और दिख सका था इस प्रकार से नज़ारा यहाँ तक बहुत कोई पहुँचे नहीं सके ये नज़ारा के देखे ले बहुत कोई नहीं सके ऊपर से ही लौट के ही जाए लेकिन देख सका था हम तो मन के देखा ले इतना रिक्स लेके हम इतना दूर गए देख सका था कितना मस्त दिखा थी। ना बे चढ़ तो जा रहा लेकिन वापस कैसे आएगा बे? हेलो अरे दीपक वापस कैसे आएंगे? वह मधुमक्खी का छतना देख सका था जब मधुमक्खी रहा गिर जाएगी। एकदम अच्छा तो लागत है दोस्ती में लेकिन बहुत खतरनाक तो है चीज़ का डर है। एक तो हमें धीरे से नहीं हिल हाँ वहाँ रास्ता तो रहे वापस देखते हैं ठीक है ना। तो दोस्ती मैंने वो कहा थी कि हमें और वापस जाइल वो परा से नदी ले वो परा से आई के उन्हें नीचे जाप कहा थी। तो देखिए लाभ क्या है आगे जाई के इस प्रकार से सीन है दिख सका था। वीडियो बनाती तो बोलत तो मैं हूँ कभी आवे चाहला तो आई जब रिक्स निकले लेना एकदम आराम से जो भी सके लोग देखबा जिधर से आए हैं उधर से धीरे धीरे चल देख सका था दोस्ती मैंने किस प्रकार से रास्ता है। बन रहा ब्लॉग में मज़ा आती तो ज़रूर बतापा कमेंट करके कमेंट नहीं कर रहा थोड़ा अच्छा नहीं लागल कमेंट करके बताते रहा दोस्ती मैंने देख सका था दोस्ती मैंने कहानी रहा के चिड़ के जाना पड़ा थी उन्हें लाई के मुँह के चढ़ना के मतलब चढ़े कौन के नहीं भजवा दिला गए दोस्ती मैंने गए वहाँ से आवत गए हेठे चल गए रही अखन वो कहल के और उन्हें ले हेठे जंजाब देखा थी लाभ का हल सीन तो सब जगह देखे नहीं मिले मस्त अच्छा ऊपर कर सीन तो दिखाई रहा दिख सका था फिर से इस प्रकार से ही दोस्ती मन तो हमें ऊपर आई चुकी खेल तब अब हमें सोचल थी नदी पार है देख सका था थोड़ा रिक्स तो ही कटी क्यों पार हो थी जिन तो कपड़ा तो भिजबे करिए अखन तो देखे ला अब कतरा भिजबे करियो के का करियो मुँह चप्पल के पकड़ हल नहीं तो
ना बे उतना ऊपर तक पानी आ जा रहा है बे। एयरबड में चल जा लौड़ा पकड़ा जाएगा। मोबाइल में चल जा। तेरा फोन नहीं भीगेगा बे, इतना नीचे पानी हो रहा है। फोन को ऊपर पकड़ना ये हाथ में। और एयरबड भी तेरा गिरेगा। इसमें है। और वो तो उतने देखा था तुम्हें, इतना तक पानी पहुंच गया। इतना ठंडा बे, बहुत ठंडा है दोस्ती मने। देख सका था नदी पार होती, इतना बड़का नदी। थोड़ा आजकल पानी कम ही, नहीं तो बरसात जो कहाँ पार है कि इम्पॉसिबल बा। पूरा भीग गिलक, देखा था कितना भीग गिलक पूरा। वहाँ गिर जाएंगे ना, वहाँ गिरेंगे तो अभी ठंडे में मर जाएगा। ठंडा में मर जाएंगे। दोस्ती मन देखा सका था हमें नदी पार हुए जाते। ये आसपास तो गड्ढा ही देखा था, नहीं गड्ढा की सतीक तो ऊपर जा लीजिए। तो हम लोग नदी पार हो चुके हैं, ये देख सकते हो। बहुत रिस्क के बाद में, बहुत कठिनाई के बाद में देख सकते हो। अभी इधर से पार हुए जैसे तैसे, अभी और नीचे जा रहे हैं। तो थोड़ा बहुत मज़ा आ रहा है, तो थोड़ा सपोर्ट करना यार। मिलते हैं और आगे नीचे साइड। तो दोस्ती मैंने हमें ये पराई चुखिल देख सका था। अभी वो जो यार जो देखा रही वो परा से जा रही उन्ने ले वहाँ ऊपर चढ़ के तक उन्हें नीचे जा रही। अखन ऊपरे से नदी पार हुई कई हिल देखला हुई किस प्रकार से हिल हमें नदी पार हुई के। तो बन रहा वीडियो में वो दिख सका था वो जाती के आगे आगे इस प्रकार इस ए परा लेकान यार दिखे लोग के देखा। फाइनली दोस्ती मैं पहुँच चुकल। ये देख सका था जो मेन झरना है, क्यों करे देख सका था। बहुत खतरनाक ही दोस्ती मैंने वीडियो में भले छोटे दिशा थी, लेकिन बहुत ऊंचा से गिरा थी। उतना भी ऊंचा नहीं, फिर भी गिरा थी। और बाकी वाटरफॉल से बहुत खतरनाक वाटरफॉल देखा था नहीं किस प्रकार से हमें हिल उन्हों जा रही वो जो उन्हें अखने पराले हिल तो पराले दिशा थी को जो झरना है को देख सका था। और फुहर्रा उठा थी एकदम सफ़ेद सफ़ेद एकदम मस्त दिखा थी, देख सका था। तो हमें उन्हें आगे जाकर कोशिश करब, अगर आगे जा सकब तो। दोस्ती मैंने ये देखा कुछ सीन इस प्रकार से जैसे जैसे हमें उन्हें आगे बढ़े लुसे उसे सीन और अच्छा दिखे देखा था, ये जगह और अच्छा दिखा थी। तो दोस्ती मैंने ये वीडियो भी बहुत अधिक लंबा हो गया। तीसरा वीडियो देखे लागिन वीडियो में बन रहा। अगर मज़ा आवत तो तीसरा वीडियो भी लानू, कमेंट करके ज़रूर बताबा कैसे लागलक वीडियो। ये वीडियो के ही तक अंत करिल, तीसरा पार्ट आवी जल्द आवी। जिस प्रकार से 1 और 2 देखला तो तीसरा हूँ देख लेबा, बहुत मज़ा आवी। इतना तक देखला थोड़ा बहुत मज़ा लगनी तो तीसरा और भी मज़ा आवी। तो मिलिल पार्ट 3 में। तो चैनल के सब्सक्राइब कर देबा यार, थोड़ा मज़ा नहीं आवल सब्सक्राइब नहीं करला। कमेंट उमेंट करल करा, थोड़ा अच्छा लगी। और भी अच्छा से अच्छा वीडियो लाने कर कोशिश करूँ।